Hello children, welcome to ASA Education. Today we will do political parties from Democratic Politics Part 2, Grade 10 CBSE. Is chapter ki outlining jaan le thoda sa, ki in this tour of democracy, we have come across political parties several times. Jo bhi humne ab tak democracy ke baare mein padha, ya jitna bhi humne zikr kiya democracy ka, to usme political parties ka bhi kai baar naam aaya. In class 9th, we have noticed the role of political parties in the rights of democracies, in the formation of constitutional designs, in electoral politics and in the making and working of governments. Class 9 mein humne ye baat ko dhyan diya tha ki jo political parties hain unka kya role hota hai ki agar democracy ho rahi hai kahin wahan ke liye, agar constitution ka design karna hai to uske formation ke liye, electoral politics mein aur yahan tak ki jo government hai uske banne aur uske kaamkaaj mein bhi political parties ka kya role hota hai. In this textbook, we have glanced at political parties as vehicles of federal sharing power of political power and as negotiator of social divisions in the arena of democratic politics. इस टेक्सटबुक में हम क्या देखेंगे कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो बेसिकली एक तरह से पहिए का काम करती हैं कि जो पॉलिटिकल पावर है उसकी फेडरल शेयरिंग होती है यानी कि वो सारी की सारी जो है एक साथ यूनाइट तो होती है लेकिन उनके अपने इंटरनल मैटर्स में या इंटरनल अफेयर्स में वो पूरी तरह इंडिपेंडेंट होती है एंड एज अ नेगोशिएटर ऑफ सोशल डिविजन्स यानी कि जो सोशल डिविजन्स है उसमें भी वो बीच में मीडिएटर का काम करती है इस डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स के अंदर. बिफोर कंक्लूडिंग दिस टूर, let us take a close look at the nature and the working of political parties. अब अपने इस tour को खत्म करने से पहले एक बार देख लेते हैं कि जो political parties हैं उनका क्या nature है, वो कैसे काम करती हैं, especially in our country, खासतौर से हमारे country में. We begin by asking two common questions. अब हम इसकी शुरुआत दो common questions से कर रहे हैं. Why do we need parties? How many parties are good for a democracy? एक पहला question क्या है कि parties हमें क्यों जरूरी हैं और दूसरा कितनी parties अच्छी रहेंगी democracy के लिए. In the light of these, we introduce the national and the regional political parties in today's India and then look at what is wrong with the political parties and what can be done about it. इसी में हम ये भी देखेंगे कि कौन-कौन सी national और regional political parties हैं आज के India में, साथ ही साथ इन political parties के साथ क्या गलत है और इसके लिए हमें क्या करना चाहिए. सबसे पहला question है, why do we need political parties? Political parties are easily one of the most visible institutions in a democracy. अगर देखा जाए तो पॉलिटिकल पार्टी जो है हमारी डेमोक्रेसी का एक सबसे ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो दिखाई देता है. फॉर मोस्ट ऑर्डिनरी सिटीजंस डेमोक्रेसी इज इक्वल टू पॉलिटिकल पार्टीज. आम से आम आदमी के लिए डेमोक्रेसी का मतलब है पॉलिटिकल पार्टी. इफ यू ट्रेवल टू रिमोट पार्ट ऑफ अवर कंट्री एंड स्पीक टू द लेस एजुकेटेड सिटीजंस, यू वुड कम अक्रॉस हु मे नॉट नो एनीथिंग अबाउट अवर कॉन्स्टिट्यूशन और अबाउट द नेचर ऑफ द गवर्नमेंट. अगर आप हमारी कंट्री के ऐसे इलाके में चले जाओ जहाँ पे ज्यादा डेवलपमेंट नहीं हुआ है, लोग ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, तब आपको पता चलेगा कि वहाँ के जो लोग हैं वो शायद कॉन्स्टिट्यूशन या गवर्नमेंट कैसी है उसके बारे में नहीं जानते होंगे. बट चांसेस आर दैट दे वुड नो समथिंग अबाउट अवर पॉलिटिकल पार्टीज. पर हो सकता है कि हाँ उन्होंने पॉलिटिकल पार्टी के बारे में कुछ सुन रखा हो. एट द सेम टाइम दिस विजिबिलिटी डज नॉट मीन पॉपुलरिटी. अब इसका मतलब ये नहीं कि अगर उनको पॉलिटिकल पार्टी के बारे में पता है तो वो पॉपुलर है. Most people tend to be very critical of political parties. ज्यादातर जो लोग हैं वो political party को लेके काफी आलोचनीय रहते हैं. They tend to blame parties for all that is wrong with our democracy and our political life. हमारी जो भी political life है या जो हमारी democracy है, अगर उसमें कुछ भी गलत हुआ है तो ज्यादातर जो है blame parties पे जाता है. Parties have become identified with social and political divisions. और parties को ही एक तरह से हम देखते हैं कि social और political division के लिए काफी हद तक वो ही responsible है. Therefore, it is natural to ask, do we need political parties at all? इसलिए ये बात बहुत जरूरी हो जाती है कि क्या political parties की हमें जरूरत है? About 100 years ago, there were few countries of the world that had any political party. लगभग अगर हम 100 साल पहले की बात करें तो बहुत कम ऐसी countries थी जिनमें political party होती थी. Now, there are few that do not have parties, पर आज की डेट में ये बहुत कम है जिनके में parties नहीं है. Why did political parties become so omnipresent in democracies all over the world? ये जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, ये सारी की सारी जो हैं, पूरे वर्ल्ड में इतनी ज्यादा कह सकते हैं आपकी यूनिवर्सल ग्लोबल क्यों होती जा रही हैं? लेट अस फर्स्ट फाइंड व्हाट पॉलिटिकल पार्टीज आर, व्हाट दे डू एंड बिफोर वी से व्हाई वी नीड देम. अब सबसे पहले हम इस आंसर को बोलते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज क्या है, क्या करती है, उसके बाद हम देखेंगे कि हमें उनकी जरूरत क्यों है. मीनिंग, a political party is a group of people who come together to contest elections and hold power in the government. जो political party है
वो एक ऐसे लोगों का ग्रुप है जो एक साथ मिलकर इलेक्शन लड़ते हैं और फिर गवर्नमेंट में आ जाते हैं, यानी उनको पावर मिल जाती है। दे एग्री ऑन सम पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स फॉर द सोसाइटी विद अ व्यू टू प्रमोट द कलेक्टिव गुड। वो कुछ पॉलिसीज और प्रोग्राम्स पर एग्री करते हैं जो कि सोसाइटी के लिए है, इस इरादे से कि वो जो है लोगों का मिलकर भला करेंगे। Since there can be different views on what is good for all, पर इसमें भी बहुत अलग अलग मत हो सकते हैं, ओपिनियन हो सकती है कि सबके लिए क्या अच्छा है। Parties try to persuade people why their policies are better than others. Parties तभी कोशिश करती हैं लोगों को convince करने की, मनाने की कि उनकी policies जो हैं वो दूसरों से ज़्यादा अच्छी हैं। They seek to implement these policies by winning popular support through elections. और वो जो इनकी पॉलिसीज हैं वो उनको तभी लागू कर सकते हैं जब लोगों का उनको साथ मिलेगा और वो इलेक्शन में जीत जाएंगे।